अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। तमाम अज़ीज़ दोस्तों को खुर्शीद का सलाम पहुँचे। सलाम के बाद आज एक ही रिक्वेस्ट, एक ही अपील। इस वीडियो में 3 जानवर दिखाऊंगा मैं, तो वीडियो मुकम्मल देखनी है, मुकम्मल हाल हवाल दूंगा। इस टाइम मैं ये दिखा रहा हूँ 2 गुलाबी में, एक बकरा और एक बकरी, और इसके साथ एक लगाऊंगा अबलक राजनपुरी, जिसको दोगला बकरा कहते हैं, तो उसको भी देखना है। मुकाबले का बकरा है और हुस्न वाला बकरा है, जिसको टापरा बोलते हैं, प्योर चीज़। ये मुकम्मल देखें। ये देखकर वीडियो मुकम्मल आपने देखनी है, तो उसमें अबलक गुलाबी सिंगों में वो लाजमी देखना है आपने। तो एक रिक्वेस्ट, एक अपील मेरी होती है हर वीडियो में। जानवर मेरे से लें ना लें, मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों अज़ीज़ में शेयर करना, और आपको नया जानवर रोज़ाना का मिलता रहे और नई वीडियो आपको मिलती रहे। और इसमें एक बात बताता जाऊँ, नेक मशवरे और अच्छा मशवरा फ्री में। लाजमी नहीं आपने ये जानवर लेने हैं, तो और जानवर भी आपको ज़रूरत हो तो वो भी मिल जाएंगे। ठीक है ना मेरे प्यारे भाई। तो आते हैं फ़िलहाल इन जानवरों की तरफ। तो पहले नंबर पर ये है पट मुँह खीरी, 6 माह इसकी उम्र है मेरे प्यारे भाई। और दूसरे पर आते हैं बकरा, ये भी 5 से 6 माह का। ये सेट का सेट आप लें तो दोनों अल्लाह के फ़ज़ल से बकरा भी जवान हो जाएगा, बकरी भी जवान हो जाएंगी। तो आपने लगानी है 4 माह इनकी खिदमत करनी है, 4 माह या 3 माह, तो ये बकरी क्रॉस हो जाएगी, बकरा भी जवान हो जाएगा। तो आते हैं पहले नंबर पर, ये चला कर दिखाते हैं पठोरी, और दूसरे पर बकरा। अब आप ले ला दे तो ले ली टोर या दो ही टोरी बन कट्ठे कर डालते दादी शान सी आवाने। ये देखिए मेरे भाई, दोनों साथ आ रहे हैं। ये देखें, ये पहले पर बकरा और दूसरे पर ये बकरी। ठीक है ना भाई। ये मेरा काम, ये मेरा असूल, ये मेरा कारोबार। ओके भाई। तो वादा था दोस्तों के साथ गुलाबी जानवर दिखाऊंगा। ये गुलाबी जोड़ा है, और इनके बाद अबलक दोगला बकरा 2025 की कुर्बानी के लिए, वो भी आपने देखना है और गौर करना है। ये अभी देख लें, ऊपर नीचे गुलाबी, और कोई दांग द्रोश नहीं होगा इस दोनों को। ये बकरा जा रहा है आपके सामने, और ये बकरी जा रही है आपके सामने। ठीक है ना मेरे प्यारे भाई। तो अल्लाह के फ़ज़ल से और अल्लाह के हुक्म से ये बकरा भी अभी तैयार हो रहा है, बकरी भी 3 माह तैयार हो जाएगी। तो फ़ौरन कॉल करें, जो भाई सबसे पहले कॉल करेगा, टोकन लगवाएगा, ये जानवर उसी को मिलेंगे। भाइयों का भाई, दोस्तों का दोस्त, खुर्शीद लाशारी, ज़िला राजनपुर, शहर फाजिलपुर। ओके माशाल्लाह। ये पहुंचा है आज खुर्शीद के फार्म पर। तो इसको हम लोग कहते हैं टापरा और सहीवाल का बछड़ा। तो अल्लाह के फ़ज़ल से ये मुकाबले जीतने वाला बकरा है। आपका काम है मेहनत लगाना। हमारा काम है मेहनत लगाकर और इलाके से जानवर ख़रीद करना, आपको दिखाना। इसकी झालर देखें, जैसे सहीवाल के बछड़े होते हैं ना, वैसी झालर, और फुल गुलाबी, सेंग पीछे मुड़े हुए, चलता फिरता भी दिखाता हूँ। तो इसको कहते हैं टापरा। दुनिया कहती है टापरा, मैं इन जानवरों को कहता हूँ टापरा और अबलक। टोर छोड़ से ये देखें आपके आँखों के सामने चलता फिरता मौजूद
और दस्तयाब। ये देखें। तो जो भाई सबसे पहले कॉल करेगा और टोकन लगवाएगा, चीज़ उसी को मिलेगी। ये देखें माशाल्लाह, ऊपर नीचे देख लें और चलता फिरता देख लें। ठीक है ना भाई। ये देखें मेरे भाई, ठीक है ना, किसी का शिकवा ना रहे और शिकायत ना रहे। तो खुर्शीद कोई जानवर दिखाता है और मेहनत लगाता है। आपका काम है, मेरा काम यही है, अच्छा जानवर दिखाना और अच्छा जानवर किसी दोस्त को देना। ओके भाई, भाइयों का भाई खुर्शीद लाशारी, ज़िला राजनपुर, शहर फाजिलपुर।